क्या चेक करते हैं इसमें? अच्छा, ये ऑयल चेक करते हो? लेबल है पूरा, हाँ, कितना भरा रहता है इसे। देखो गाइस, इसका फोन देखो गाइस। ये बंदा पहला बंदा जिसका शर्म नहीं आती इतना। सो वेलकम बैक गाइस टू माय चैनल अजय इलेक्ट्रॉन। आप लोग का एक बार दोबारा से स्वागत करता हूँ। पता नहीं वीडियो कैसी आ रही होगी, मुझे आइडिया नहीं है। तो इस वक्त हम खड़े हैं, इस वक्त हम खड़े नहीं, हम सारे बैठे हुए हैं। कौन सी शॉप है ये? यार मैं नाम नहीं पता। क्या? अल मरकबा चौराहे के पास लखनऊ में पानी की तरफ जब आओगे किशोरी लाल चौराहा की से पूछ लीजिएगा। और रेहान के पास, रेहान रेज द बार जिनके पास। और वो कौन सा कॉलेज था? कौन सा कॉलेज है यार वो? वासुदेव से पहले किशोरी लाल चौराहे पे आपको ये शॉप मिल जाएगी। मैंने आपको दिखा दी, ये भैया है, ठीक है। बहुत कन्वीनियंट शॉप है और भैया ने बहुत बढ़िया तरीके से सर्विस की है और अभी भी स्टिल सर्विस इज गोइंग ऑन। हर सारे नट बोल्ट और सारे चेन, सारा लाइट और जो डिस्क ब्रेक्स जो भी सब कुछ है, सारा कुछ इन्होंने चेक कर लिया है। और हम इस चीज़ का पूरा कवर करते हुए मी, संतोष, अजीत एंड आकाश क्या चेक करते हैं इसमें? अच्छा, ये ऑयल चेक करते हो? लेबल है पूरा, हाँ, कितना भरा रहता है। इससे कम होगा तो बता देगा आपको, और नीचे और। अच्छा, तो यहाँ से नहीं पता चलेगा ये जो ये मार्क है? हाँ, इससे पता भी अच्छा, इससे पता चल जाएगा। बाकी पता लगा, इससे भी लगा सकते हैं अगर आपको नहीं दिख रहा है। हाँ हाँ, कई बार धूल मिट्टी जम जाती है। ओके ओके। उसके जैसे है, इसे लगा दीजिए वापस। अच्छा, यहीं से वो हाइड्रोलिक प्रेशर बनाता है जो ब्रेक में? ये पूरा मारता है यहाँ पे जाते हैं। अच्छा अच्छा। और सर्विस में भी आप क्या क्या इंक्लूड कर रहे हो? मतलब आपने बताया फिल्टर चेंज करोगे? फिल्टर साफ सुथरा करते हैं, पेट्रोल धुलते हैं। अच्छा, अगर ख़राब होगा तो नया लगाया जाएगा। ओके। और क्या क्या होगा? इंजन ऑयल बदलोगे? और बाकी जो अभी आप काम करते हैं हेड वेड का, ये जो काम कर रहे थे इसमें? वो हेडलाइट बल्ब चेंज कर रहे थे। अच्छा हाँ, जो हाई बीम इसका चल रहा था, लो बीम नहीं चल रहा था। नहीं चल रहा। ये 4 पीस लगे, 4 बोर्ड लगे होते हैं। इस साइड पूरा ये जो 4 बोर्ड खोलोगे बाहर, तो आराम से आप चेंज कर सकते हो। ओके। और चेन वेन सब टाइट हो जाती हुई, ग्रीजिंग मूवी। सीट वीट भी आपने खोला हुआ है? उसमें क्या बैटरी वैटरी चेक करने के लिए? यहाँ से खोलते हैं, तार वार चेक करते हैं यहाँ से। अच्छा अच्छा, हाथ नहीं कटे होंगे। ओके। तो आपने इसका कुछ अच्छा वो बल्ब लगा के जो चेक किया, आप वही चेक कर रहे थे यहाँ पे जो बटन से जो चेक कर रहे थे पास देने के लिए? यहाँ से चेक करते। ओके ओके। कितने बल्ब पड़ता है? कितने जो आपने लो बीम बल्ब है ना ये जो लगाए? आकाश, बल्ब कितने का पड़ा था? 130। 130 रुपये का। सस्ता है महंगा है मुझे आइडिया नहीं है। कन्वीन है, 130 है। अच्छा, वो सफ़ेद वाला जो था बहुत गंदा था। हाँ हाँ। गाइस मैं आपको दिखाऊं, वो देखो वो मेरी बाइक खड़ी है एकदम चुस्त दुरुस्त तंदुरुस्त। और यहाँ पे एक बीमार बाइक, ये देखिए बीमार हॉस्पिटल में पड़ी हुई है अपाचे। और इसको बीमार करने वाले शख्स को मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। दैट पर्सन आकाश विद इसका फोन देखो गाइस, इसका फोन देखो गाइस। ये बंदा पहला बंदा जिसका शर्म नहीं आती इतना। कौन सा मॉडल है? इसको खुद ही नाम भूल गया है। Redmi Note 3 साइंटिफिक वर्जन। Redmi Note 3 साइंटिफिक X Pro Moonlight सेल्फी मैटर प्रो वर्जन ड्यूल। ये बड़े साइंटिस्ट, बड़े उच्च अधिकारी के देखो मोबाइल। इसके आगे से इसकी शक्ल दिखा, कितना प्यार से रखा है एक बार इसको। अभी यूज नहीं कर पाया इसको। अरे यूज नहीं कर पाया भाई साहब, देखो जरा चलाना होली का रंग एकदम अभी भरा पड़ा है इसके किनारे में। इसने मुझे बोला कि चलो कोई नहीं आकाश, तुम्हारा फोन और तुम्हारी बाइक इस बात का गवाह है मैं कितना अच्छा तुम कितने रगड़ यूज करते हो। गाड़ी खरोच नहीं आई है, लेकिन इसका वो जो किक है पूरी टेढ़ी हो गई है, जो किक मारने के बाद दोबारा उठती नहीं है। हाँ देखो गाइस, ये अपाचे 160 है। और कमियां तो बहुत सारी हैं, अगर तो सारी कमियां गिनाने लगूं तो वीडियो गाइस हो जाएगी 1 घंटे की। चलो आप ये स्टफ देख देख के बहुत परेशान हो गए। मैं आपको कुछ अपना अच्छा स्टफ दिखाता हूँ गाइस। ये देखो, ये अपाचे 180, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। पांडु के नहीं, वो होली के कलर्स हैं। गौजे होली खेली है हमारे साथ। चलो आपको दिखाता हूँ सर्विस कैसे हो रही है।
गाइस यहाँ पे देखो ऑयल निकाल रहे हैं इसका, ये ऑयल चेक हो रहे हैं। अच्छा वो ऑयल लीक कर रहा है ऊपर से, तो वहाँ पे वो फिलर, हाँ तो अच्छा रबर की तरीके से बन जाएगा फिर क्या, जितना मूवमेंट होता रहता है तो ऑयल नहीं, यहाँ से ऑयल नहीं गिरेगा। क्या है इससे पूरा जो तेल है ना पूरा एकदम खाली हो जाएगा। चेहरे पे खुशी देखो कितना खुश है ये लड़का। कह रहा है कि पुराना तेल बिल्कुल बूंद बूंद गायब। ओह वाह, ऐसे हमारा पुराना ऑयल हो गया एकदम बूंद बूंद बाहर निकल गया। अब इसमें नया ऑयल बढ़ेगा। ठंडा ठंडा तेल एकदम, जैसे गर्मियों में कोल्ड ड्रिंक पीते हैं अपन लोग। Washing included. I think it's a best deal. Washing included है guys। यहाँ तक छींटे आ रहे हैं, मेरे मुंह पे भी आ रहे हैं। ये देखो ये सब उठ के भागे वहाँ से, आलस मार रहे थे बड़ी देर से। मज़ा आ रहा है देखने में। ऑल इन वन शॉप, वॉशिंग इंक्लूडेड, बढ़िया से वॉशिंग के लिए अलग से बना रखा है एकदम। देखो कहीं पे भी हो आप, मैं ये नहीं कहूँगा यहीं आके कराओ, लेकिन कहीं पे भी आपको एक आइडिया लग ही जाएगा कि 200 रुपये में आपको ये सर्विसेज मिल ही जाएंगी। तो आप इतनी उम्मीद कर सकते हो जितनी यहाँ पे आपको दे रहे हैं। बाकी सबका अपना अपना अलग अलग रेट है। ये वाली बात मैंने धीरे बोली है क्योंकि कई सारे लोग ऑफेंसिव हो जाते हैं कि अच्छा अपने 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 व्यूअर्स को जेन्युइन चीज़ बतानी पड़ेगी ना। तो फाइनली गाइस इस वीडियो करता हूँ यहीं पे एंड। तो आकाश की बाइक सर्विस हुई, क्या क्या वो मैंने आपको बता दिया मोटा मोटा 200 रुपये में क्या क्या हुआ आकाश, तुम भी एक बार समराइज कर दो। एक तो इसमें बल्ब चेंज हुआ है, और इसका सेकंड जो लेफ्ट हैंड साइड का वाइजर था वो, वाइजर क्या होता है? अरे ये सेकंड वो पता नहीं टंकी में लगा होता है। अच्छा जो एयर कूलिंग के लिए साइड में कूलिंग नहीं होती वो, ऐसी शोपीस में लगाने के लिए। अच्छा वाइजर एकदम खतरनाक वाली साइड में वो क्या उसको फिट कराया? अच्छा बोल दिया। और चेन टाइट हुई है, बाकी वॉशिंग हुई है, और बाकी नेटवर्क को जो थोड़ा बड़ा ऊपर नीचे गिर डाले थे वो भी चेंज हुआ है। तो जनरल सर्विस वाला काम होता है, सिर्फ 200 रुपये। ठीक है, तो कैसी लगी? हाँ धुलाई भी हो गई है। इसके बाद बाइक जाती है समाचार हमारी, और अब हम यहाँ से निकलेंगे। तो वीडियो जैसी भी लगी कमेंट में बताओ, दोस्तों में शेयर करो, और सबको ये बताओ कि 200 रुपये में सर्विस हो जाती है, क्या क्या चीज़ जाती है वो भी बताओ। और अपने दोस्त अजय इलेक्ट्रॉन को ऐसे ही अपना सपोर्ट प्यार करते हैं। मज़ा तो बड़ा आ रहा होगा तुम्हें, 200 रुपये में है, मज़ा आ गया।